आज फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन आई वाली है हमारे पास। दूसरी लाई क्या? हाँ। वो ख़राब कर दी ना कल तुमने। हो ना यार, वो मशीन आज हैदराबाद गई वाली है। तुमको एक दिन दिए हमने तो तुमने ख़राब कर दी पूरी मशीन। अभी इसकी बारी है क्या? मैं आज आपको बोलूँगा हाँ। कैसे स्लाइसिंग करती है। नहीं ऐसा मत बोलो आप। जूते खाने का क्या तुम्हारे? नहीं, देखो यार, जूते खाते नहीं रहते, जूते लेके देते। चलो काटो जल्दी से। बराबर, एकदम सही। इसको ऐसे पकड़ के ऐसे रख के इसको ऐसे रख देने का, फिर ये बटन क्लिक करने का, ये होने के बाद सेट करने का, और पावर मीटर, स्लाइस मत इसको करो। पावर मीटर कर नहीं दे। तो कैसा है? हाँ पावर मीटर। इसका ऐसे पावर ऑन। सब मत सिखाओ, आता लोगों को उतना। इसकी पावर आई है 20। अभी आप एक काम करो, एक बार ऐसा सेट करके तुरंत रीसेट करो। कितनी आई? रीसेट मारो। 17,000 ही ना? ठीक है, आप एक काम करो, अभी 2 का स्पीडर लो आप। अब वो थैली पे कौन जाएंगे आप? अब थैली पे जाएंगे तुम, वो थैली हो उस पार। अब वो उतनी दूर जाना, बोले वो सामान वहाँ से लाना, अब कौन जाएंगे? और जाली पार करके पूरा घूम के जाना पड़ता अब है। तुम जाते, नहीं हमारा स्टंट देखोगे क्या आप? हाँ, आप उधर उठो और आप खुद ही मार के जा सकते हैं। आप यहाँ पे बैठना मत। हम आपकी वीडियो भी लेते लगा तो। हाँ इसको बोलते स्टंट। ओके। जाली में आपका पैर फंस जाना था आपका जाली में, जब समझ में आता था। एक काम करेंगे, थैली अंदर लाई तो ये लो। देखिए 2 GB की वीडियो है वो। तो वापस कैसे आना है इधर से? अभी स्टंट बताए ना, देख के आए पैर को लगेंगे। ये तो हले डुले मारना भूले। क्या कर रहा है ऐसा? अरे फिर चप्पल बाहर छोड़ के इसमें से स्पीडर निकाल। 38 पावर बता रहा थे। तूने सेट करा था क्या? रख 1 मिनट वैसे रख, खाली पासवर्ड सेट मत कर, सिर्फ रख वैसे। बंद कर, ढक्कन बंद कर। पावर तो बहुत है उसमें, 16 पावर है मेरे हिसाब से, क्योंकि बगैर सेट करे बता रहा हूँ। ठीक है सर, 2 का मार देंगे, फिर वहाँ से 2 का मारे बाद उधर कासलीवाल में 8 का मार देते हैं। फिर आप यहाँ अपने होते 8 दूने 16 कस्टमर। ये ले, इसमें से 2 का निकाल, 2 का मार देंगे। इसको स्पीडर कहते हैं। उसको कपलर भी बोलते हैं मेरे हिसाब से। ये खोला और डाल दिया जहाँ पे डालने का, दबा दिया ट्रिगर। ट्रिगर बोला। 5 GB तक जाने वाली है अभी। क्या ये किसने कूटा नहीं किया? वो ऐसे ही जाता हो, 4 का डाल दे वापस। तू यार ये मशीन बंद करा कर रोहित। ये काम बात मत सिखाओ वरना बहुत पटी रहेंगे। बॉक्स लो ऊपर चलो। लगा वैसे चिपका, समझा ना? डायरेक्टर है मैं, डायरेक्टर। आ रहा समझ में? समझ में आया क्या? चिपकाना उसको यार। पहले मारते तो नहीं यार। हट उधर, चिपका पहले, पकड़े। बात करता तू, यहाँ लगा। हटा कोर हटाओ, इसके साथ मारने का अपने को, बाहर नहीं आई वो। अरे इधर साइड में ले उसको, साइड में ले, उसके साथ ही मारने का है। हाँ
यहाँ लगा, टेप ले पहले, नीचे नीचे, हाँ ऐसा लगा। हाँ ऊपर बैठ रहा क्या, बैठ रहा ना, ढक्कन लग जाएगा ना, वो टेप है। और गिरेंगे यार और कोड तोड़ डालेंगे। हाँ बस चिपका। अब रह गया अंदर रख, ठीक है। कोरा बड़े बड़े है वो, रख नीचे डब्बा। अरे ये क्या अटक गया? तो ये स्पीकर, इससे पावर डिवाइड होता। ऐसा क्या? कितना डिवाइड होगा? बहुत सारा डिवाइड होगा, देख लो आप। नहीं आपके हिसाब से फिर भी कितना होगा ये? आपने फिर ये पेपर जो आपका, ये काम का पेपर, अरे यार तुमने उस पे पैर दे दिए। काय का है वो? संडास का पेपर। अरे गंदे बच्चे हैं यार, लोग बोल रहे थे मेरे को ऐसा मत बोलो बोले वीडियो में। जल्दी से काट रहे। स्लीव डाला क्या उसमें? स्लीव डाल उसमें, पहले काट दिया तूने इसको। कुछ इशू नहीं। स्लीव भी निकाला हूँ, ये इसको बोलते स्लीव। स्लीव नहीं निकाला ना, मशीन खोलना पड़ेगी उसके वास्ते। हाँ पोड़े, अरे यार बहुत बड़ा छिल लिया तूने उसको। कुछ इशू नहीं, बड़ा स्लीव आपने बस इसको दबाया, खेल खलास। ये और ये खेल खल्लास। अपनी मशीन से अच्छे स्लाइस कर रही है। अरे क्या है वो? ये आया 0-0 पे। अपनी मशीन से अच्छी चढ़ी हो। ये रीसेट मार के स्लीव को लगा के ये ओपन, अंदर डालना, तो अंदर डाल, वो दोनों का कोड़ा थोड़ा थोड़ा अंदर रखा। वो खुद बंद होती, दबाने की थोड़ी ज़रूरत रहती है उसको, बस कोना दोनों साइड से दबाना पड़ता है उसको। तो बटना दबा रहा। पेपर मैंने मेरे जेब में रखने के लिए आया था। और क्या आपकी है कि निकाल, अरे जल्दी निकाल उसको, पूरी खोर तोड़ डालती हो। ले दूसरा ले, स्लीव निकाल पहले उसमें से, उठा मशीन में स्लीव निकाल। हाँ उधर ही से, उधर ही से, उधर ही से। धड़कन ये कहती है दिल तेरे बिन धड़के ना। बस बंद कर देता मैं। ऐसा है, एक कोर हो गई तुम्हारे इस फिल्टर की, और ये जो है ना अभी इसको जमाना भी पड़ेगा। वो बोल दो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हाँ और शेयर करें। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब स्काईनेट सिस्टम और पब्लिक सिस्टम ऑफ औरंगाबाद। फास्ट इंटरनेट सर्विस है अपनी बहुत। कॉल करने के लिए नंबर भी डाल दो। हाँ नंबर है और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे आपको, वहाँ से जाके आप प्लान देख सकते हैं स्काईनेट के।